नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो लिबिटस प्लस कफ सिरप का रिव्यू। लिबिटस प्लस कफ सिरप मशहूर खांसी की दवाओं में से एक है। यह लिबिन लैबोरेटरीज का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये बलगम वाली खांसी से राहत देने में बेहतरीन सिरप है। यह 100 ml की बोतल में आता है। सनसेट येलो कलर का कफ सिरप है। टेस्टी है, फ्लेवर एक्सीलेंट है, बिल्कुल भी नौसिन नहीं, बीटर नहीं है। इजी टू यूज़ और इजी टू ट्रैवल है। ये लोगो देखिए आप पे, ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल लिबिटस प्लस सिरप खरीदा है। ये बहुत सस्ता है, इसकी कीमत है सिर्फ 45 रुपीज़। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। ये सिर्फ टेस्टी है, इसे बच्चों से दूर रखेगा, नहीं तो बच्चे पूरी की पूरी बोतल ख़त्म कर सकते हैं। जानते हैं इसका कंपोजिशन दोस्तों, इसमें है टर्बुटलिन, ब्रोमेक्सिन और गुआइफेनेसिन। टर्बुटलिन ब्रोंकोडायलेटर है, ब्रोमेक्सिन म्यूकोलाइटिक है, गुआइफेनेसिन बेस्ट कफ एक्सपेक्टोरेंट है। यह प्रोडक्टिव कफ, स्मोकिंग कफ, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कफ के इलाज की बेहतरीन दवा है। गुआइफेनेसिन म्यूकोस का स्टिकनेस कम करता है। ब्रोमेक्सिन म्यूकोलाइटिक है, म्यूकोस को थिन और लूज बनाता है, जिससे कफ बाहर निकलने में मदद होती है। बलगम इजीली बाहर निकलता है। यह सांस लेने की तकलीफ़ों को दूर करता है। बलगम की वजह से सिर दर्द होता है, मतली होती है, सांस लेने में तकलीफ होती है, इसलिए बलगम को चेस्ट में जमने ना दें। मात्राएं सिर्फ 10 ml, बड़ों में 3 बार और बच्चों में 5 ml दिन में से 3 बार। ये सेफ़ है, इफ़ेक्टिव है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।